वेलकम टू ब्लॉग चैनल। माय नेम इज़ मयंक। ये मेरा पहला ब्लॉग है। मैं पहले ब्लॉग में अपनी गाड़ी सर्विस कराने जा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे नहीं है, यामाहा का शोरूम यहाँ पे नहीं है शिवपुरी में। तो हम लोग गुना जा रहे हैं और वहाँ पे वापस की सर्विस कराएंगे और राइड के मज़े लेंगे। देखते हैं कि आगे क्या होता है। ठीक है, तो भूल गया था, मैं अभी बाइक निकालने गया था, तो बाइक में आपको दिखा देता। अरे यार, बाइक मैं कैसे दिखाऊँ, पर मैं ऐसे दिखा देता हूँ। ये रही हमारी बाइक। तो हम अभी तैयार हो गए, बाइक निकालने गया था। अभी मेरे कज़न है, उसको ले वो भी आ रहा है, उसके साथ जा रहा हूँ कि अकेले जाने देंगे नहीं। और एक गधा आ रहा है, इधर आ भाई। इसके साथ मैं जाने वाला, उसका नाम हनी है, अभी यूट्यूब में आएगा। आऊँगा, ब्लॉग आएगा हाँ, तो अभी हम निकलने वाले हैं। तो चेक नहीं करेंगे, हेलमेट नहीं कमेंट ऊपर लिख देना, हेलमेट नहीं था सब पहले कवर करके यार, उसके बाद बाकी अपना डॉक्यूमेंट रख। बाय बाय। हेलो गाइस, अभी हम लोग अपने चाची घर पे रुका हूँ मैं। ये भी गधा फ़ोन चला रहा। सर्विस होने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लग रहा है पहली बात तो। अभी हम लोग खाना खा के बस सही फ्री बैठे हैं। देखो बच्चे भी हैं। ये टायर्ड हो रहा है गधा। फिर जब तक गाड़ी के लिए हम जब सर्विस कराने ले जाएंगे तब हम लोग बात करेंगे। ये देखो हेलो बोलना है। बाय बाय। तो अभी हम सर्विस सेंटर में हैं और एक फ़ोन चला रहा है। मैं भी फ़ोन के मैं तो लॉन्च कर रहा हूँ, तो लोग वेट कर रहे हैं। और ऊपर दिखाता हूँ बाइक अगर मिल जाए तो सर्विस हो रही है अंदर, और हम लोग वेट कर रहे हैं। बहुत ही लेट सर्विस हुई है पहली बार, कुछ ज़्यादा ही लेट हुई है। इतनी लेट तो होने नहीं चाहिए, है ना। अब पता नहीं आज निकलेंगे कि नहीं। अगर निकल जाए तो ठीक है, सर्विस तो पता नहीं है। फिर कल ही निकलेंगे सुबह भागते हुए। तब तक हम लोग वेट ही करते हैं।
6:30 नहीं 5:45 बज गए थे और काफ़ी फॉग था बाहर। तो हम लोग आज रुक गए मेरी चाची के यहाँ। इसको देखो, इसका भी बाहर जाने का मन है घूमने का कैफे। दिक्कत ये हो रही है कि हेलमेट में जो वाइजर है वो ब्लैक है। रुको एक सेकंड में आपको दिखा देता हूँ। तो हमारे वाइजर में थोड़ा ब्लैक है, ये रहा इसका वाइजर। ये देखो आप, पूरा ब्लैक है। नाइट में गाड़ी नहीं चला सकते क्योंकि कुछ दिखता ही नहीं है। इसलिए हम लोग आज नहीं जा रहे, कल निकलेंगे 7 बजे। तब तक को हमें आराम करने दो, कुछ तो कर समझो। तो यार कल मैं भूल गया था ब्लॉग वन शूट करना, क्योंकि कल बहुत लेट हो गया था मुझे, कुछ ज़्यादा ही लेट हो गया था, थक भी गया था। गाड़ी भी मेरे को करीबन 6:30 पे मिली थी। इसका मतलब कंटिन्यूली राइड करने की वजह से थोड़ा थक गया था। मतलब कल लेट सोया था बहुत, उसके बाद राइड करता रहा, फिर गाड़ी दी, बहुत लेट हो गया था। तो हम लोग आज रुक गए थे, मतलब कल रुक गए थे। आज निकलेंगे अभी कुछ आधे घंटे से, और अभी बज रहा है कितना, 10 बज रहा है। हम लोग निकल जाएंगे 10:30 से, फिर बाकी ब्लॉग वहीं पे कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए वेट करो, देखो। पहुँच ही गए हैं ऑलमोस्ट, 2 किलोमीटर बाकी है, और फिर घर पहुँच जाएंगे। क्योंकि पहले शूट नहीं कर पाया था, बाइक चला रहा था, एक्शन कैमरा अभी है नहीं। उसके बाद हम लोग पहुँच जाएंगे बस 10 मिनट के अंदर। तब तक के लिए अपन मिलते हैं घर पर डायरेक्ट। तो हम लोग पहुँच गए और अभी टाइम हो रहा है, मतलब पहुँचे हुए काफ़ी टाइम हो गया, अभी टाइम हो रहा है 12:30। हम लोग पहुँच गए और ये देखो भाई सब भी थक गए कदा। कैसा लग रहा है आपको? तो गाइस मैं बहुत ज़्यादा थक चुका हूँ, बहुत भूख लगा है और आराम करना है, और अभी ब्लॉग एडिट भी करना है। तो हम लोग आराम करेंगे क्योंकि काफ़ी थक गए हैं। फाइनली हम काफ़ी टाइम हो गया पहुँचे, तो फिर मैंने नहाया, खाना खाया, थोड़े से भूख लगी थी, फिर थोड़ा सा आराम किया। और अभी मैं गाड़ी का बता देता हूँ। गाड़ी सर्विस होने के बाद इतनी अच्छी चल रही थी, मतलब काफ़ी अच्छी चल रही थी, कोई प्रॉब्लम नहीं आई। और फिर सिटी के अंदर घुसते घुसते थोड़ा सा प्रॉब्लम है, रोड ऐसी है अभी ख़राब है। और फिर एंड में फिर मैं यही कह देता हूँ कि बस इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन तो दबा ही दे, मतलब दबा देना, ठीक है। तो बस तब तक के लिए टाटा, टेक केयर, बाय। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और ब्लॉग अच्छी लगी तो और भी आप कमेंट में बताना। बाकी इस वीडियो के में कोई भी टिप्पणी हो आप बता देना, कोई भी जैसे दिक्कत हो। और हाँ, मेरी कुछ अब बनेगा तो स्टार्टिंग में मतलब बहुत प्रॉब्लम हो रही थी साउंड की, तो साउंड अभी मेरे पास कोई कैमरा है नहीं, फ़ोन से बना रहा, तो थोड़ा साउंड में पकड़ने में थोड़ा सा लेट हो रहा है। बाकी बाद में देखते हैं, कुछ करते हैं। तब तक एक बाइक टिक गया।